तुमको सबका साउंड आता है ना? ए का साउंड क्या होता है? बी का साउंड क्या होता है? सी का साउंड क्या होता है? डी का साउंड क्या होता है? ई का साउंड क्या होता है? एफ का साउंड क्या होता है? एफ का साउंड क्या होता है? फ। जी का साउंड क्या होता है? नो। जी फोर क्या होता है? ग्रेप्स। क्या होता है? ग। जी का साउंड क्या होता है? ग। एच का साउंड क्या होता है? नो। नो। एच का साउंड क्या होता है?